Animals that we can keep at our homes are called pets. उर्दू में हम इन्हें पालतू जानवर कहते हैं. मसलन डॉग कुत्ता, कैट बिल्ली, खरगोश रैबिट, पैरट तोता, partridge तीतर, pigeon कबूतर, goat बकरी, mule खच्चर. एनिमल्स ऑन द फार्म माल मवेशी या फार्म के जानवर. काउ गाय, बफलो भैंस, हॉर्स घोड़ा, हैन मुर्गी, डक बतख, ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग, शीप भेड़, डोंकी गधा.